दोस्तों मैं जेसीबी लेके पहुंच चुका हूँ। आपको तो यहाँ पे रास्ता दिखाई दे रहा है। इस रास्ते के बीचों बीच एक पाइप दबाने वाले हैं हम उस साइड का पानी इस साइड निकालने के लिए। आपको यहाँ पे बड़ी बड़ी पाइपें दिखाई दे रही होगी, इनमें से एक पाइप को यहाँ हम डंप करने वाले हैं। तो फटाफट से जेसीबी को पोजीशन पे लगाते हैं और खुदाई करना शुरू करते हैं। तो जेसीबी अपनी पोजीशन पे लग चुके हैं, इसके फुट वगैरह डाउन कर लेते हैं, इसको लॉक करते हैं पूरी को। दोस्तों जेसीबी पोजीशन पे लग चुकी है। अब यार इसके पीछे वाले बूम को ओपन करते हैं। खोल के तू डिग्गी मारी कार देख लाड ले, टिकरा के लठ दरे त्यार देख लाड ले, बैर मारा देख लिया प्यार देख लाड ले, रखे डिगे खासा आड़ा चा। तो खाई की खुदाई कंप्लीट होगी दोस्तों। पाइप हमने यहाँ पे डाल दी। अभी यहाँ पे मिट्टी एक्स्ट्रा दिखाई दे रही है, इसको ऊपर डाल के इसको लेवल करते हैं जगह को। जेसीबी आ चुकी है दोबारा से। नाम हरियाणा का यो चल चोर शोर आउट ऑफ इंडिया बटे बैठे टोर कार जे की कोर तरह लेवा सा डिसीजन, बहुत बड़ी सोच मारी बहुत बड़ा विजन।